दीदी तो घर में ही शुरू हो गई। देखो दीदी, अगर टॉयलेट का इशू हो गया था तो पड़ोसी के यहाँ चली जाती, वरना मुझ गरीब के यहाँ आती, पर ऐसे घर पे अच्छा नहीं लगता। वैसे मानना पड़ेगा, दीदी हगने भी कितने अदाव से बैठी है। अरे वो बावली, वो हग नहीं रही। तो फिर अच्छा, सॉरी दीदी, मुझे पता ही नहीं था तुम्हारे वहाँ भी इतनी हाई गर्मी हो रही, इसलिए तुमने पैंट निकाली। हाँ, तो उम्मीदों की गरीब शौक ऐसे लगा लेती।